Have you ever seen beautiful black snake? I don't think so. So if you have seen it before, it's good. But if you have not seen before, I'm going to show it now. So let's see. सूरज जो है ये काला सांप मेरे आगे बैठा हुआ है, ब्यूटीफुल ब्लैक स्नेक। अब ये पॉइजनस है या नहीं है, अगर मेरा कोई दोस्त हेल्प करे थोड़ी सी, तो मैं उसकी उंगली इसके जो है मुंह के अंदर दूं, फिर पता चलेगा कि ये जो है सांप जो है ये ख़तरनाक है या नहीं है, विनोमिनस है या नहीं। तो ये देखें आप साइड से होकर, ये देखें। तो पाकिस्तान से जनाब हम यहाँ पे पहुँचे हैं अमेरिका में। तो अब ये काम आजकल शुरू किया हुआ है। मैंने कहा यार वहाँ की क्या टेंशन लेनी, यहाँ पे ही जो सांप शाप है उनके साथ